भाई ओरिजिनल चार्जर है आईफोन 13 का। और ये मैंने प्लग पे लगा दिया और अभी इसका टेस्ट करेंगे। इस साल करंट मार रहा है, लेकिन क्यों? अब मोबाइल चार्ज भी नहीं कर रहा। और ये आप सोच रहे हो कि नोकल है, नोकल नहीं है भाई, ये ओरिजिनल है। एक डाटा केबल है ना, ये भी ओरिजिनल ही है, लेकिन करंट मार रहा है, ऐसा क्यों? कृपया आपको पता हो तो कमेंट करो यार। बहुत टेंशन है भाई। अभी 2000 का लाया था और करंट मार रहा है और बैटरी हेल्थ भी खा रहा है साला। अब ये देख लो आप एक बार, और ओरिजिनल चार्जर है। अब क्या करें यार, कमेंट करो यार।